स्टार्ट विद द स्टेथोस्कोप, ठीक है, क्योंकि स्टेथोस्कोप अगर प्रॉपर यूज़ करना नहीं आएगा तो आपको सीवीएस की जो फाइंडिंग्स हैं वो आपको इतनी पिक नहीं होगी। तो प्रॉपर सीवीएस फाइंडिंग, ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग देखने के लिए आपको प्रॉपर यूज़ ऑफ स्टेथोस्कोप आना चाहिए। ये वेट कराए बाबा, वेट कराए, प्रॉपर यूज ऑफ स्टेथोस्कोप आना चाहिए। स्टेथोस्कोप के पार्ट तो मैंने आप लोगों को बता दिए कि ईयर पीस है, ट्यूब है, डायफ्राम है, बेल है, ठीक है। अब ये जो बेल है, लोगों में एक मिथ पाया जाता है कि ये यूज़ किया जाता है लो पिच साउंड डिटेक्ट करने के लिए। समहाउ दे आर राइट, ठीक है, क्योंकि पुराने स्टेथोस्कोप में यही होता था, लेकिन अब जो न्यू स्टेथोस्कोप है उनमें इस तरह नहीं होता है। बाबा वेट कर, वेट कर, पानी आधे घंटे वेट करना पड़ेगा, ठीक है। न्यू स्टेट में ये जो आपका छोटा साइड दिया हुआ है जिसको बेल लोग समझते हैं, एक्चुअली दिस इज द डायफ्राम, ठीक है। इसको पीडियाट्रिक पर्पस के लिए यूज किया जाता है, इसको अडल्ट। अब बात यह है कि हाउ टू ऑस्कल्टेट द लो पिच साउंड, कैसे करेंगे? लो पिच साउंड भी तो होते हैं, उसको कैसे डिटेक्ट करते हैं? तो सिंपली इसी डायफ्राम में दोनों फंक्शन दिए हुए हैं। जब सुपरफिशियल हम रखते हैं स्टेथोस्कोप को तो ये हाई पिच साउंड डिटेक्ट करता है, जब हम इसको थोड़ा भी प्रेस करते हैं तो ये लो पिच साउंड डिटेक्ट करता है। आप लोग ये प्रैक्टिकली करके देखना है। कोई भी पेशेंट जिसमें मरमर सुनाई दे रहा हो, आप पहले इसको, आप है नहीं, आप लोगों को लिटमैन नहीं है ना, आप लोगों के पास लिटमैन है, लिटमैन में ये फंक्शन होता है। अगर लिटमैन नहीं है तो फंक्शन नहीं है, ठीक है। तो ऐसे सुपरफिशियल रखेंगे तो साउंड की इंटेंसिटी दूसरी होगी, थोड़ा कंप्रेस करेंगे चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें ये होता है, और लोगों को इसका इस फंक्शन का पता नहीं होता। वो जब भी उसका डेट करते हैं, प्रेस करते हैं, प्रेस नहीं करना, जस्ट आपने ऐसे रखना है, ठीक है। एक चीज़ ये, और दूसरी चीज़ ये कि जब भी आप लोग उसका डेट करते हैं, उसका इसको पकड़ने का स्टेथोस्कोप का भी तरीका होता है। लाइक लोग यहाँ से हाथ रखते हैं, ठीक है, यहाँ से रखते हैं, या इस तरह नहीं, इस तरह से रखा जाता है। इसका भी रीज़न है। इसका क्या रीज़न है कि जब भी आप यहाँ पे रखते हैं, आपकी खुद की आर्टरियल पल्सेशंस आपको फील होना शुरू हो जाएंगी। तो स्टेथोस्कोप को यहाँ पे फिंगर्स नहीं रखनी है, तो यहाँ पे इस तरह से पकड़ना है, ठीक है, और सुपरफिशियल रखना है। जो मैंने 4 एरियाज बताए, ठीक है, एओर्टिक, पल्मोनरी, ट्राइकस्पिड एंड सुपरफिशियल में फिर ये होता है कि ना हमें अस्कल्टेशन में, मतलब सही मरमर की अगर आवाज ना आ रही है तो फिर बंदा क्या करे? आवाज नहीं आती, वो भी मैं आप लोगों को समझाता हूँ। आवाज ना आए तो क्या करना चाहिए, ठीक है। अब स्टार्ट विद द S1 एंड S2। व्हाट इज द S1? हाउ S1 इज द प्रोड्यूस्ड? बता, ये तो फिजियोलॉजी है, बताए S1 कैसे प्रोड्यूस होता है। सिंपल मैं आप लोगों को बताता हूँ। When the mitral and tricuspid valve is closed, there is a sound produced which is known as the S1 sound. S1 जब mitral और tricuspid क्लोजर होगा तो सुनाई देगा, इसलिए S1 की मैक्सिमम इंटेंसिटी वो भी आपको mitral and tricuspid valve पे सुनाई देगी, ये याद रखें। S1 की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है आपकी mitral and tricuspid पे, और S2 जो कि क्लोजर होता है पल्मोनरी एओर्टिक एरिया, ठीक है। तो उसकी मैक्सिमम इंटेंसिटी है वो कहाँ पे सुनाई देगी आपको? एओर्टिक एरिया पे, एओर्टिक एंड पल्मोनरी एरिया पे। नाउ S2 इज फर्दर क्लासिफाइड एज A1 एंड A2 एंड P1 एंड P2, बल्कि A2 होता है और P2 होता है, A1 नहीं होता, A2 एंड P2 होता है, ठीक है। तो वो मैं आगे जाके आप लोगों को बताता हूँ। अब पहले ये सवाल कि ये S1 S2 आपको सुनाई किस तरह देगा, आप किस तरह, हाउ यू डिफरेंशिएट दिस इज S1 एंड S2। इससे पहले भी ये एक क्वेश्चन क्लियर कर लें भाई का कि कभी कभार क्या होता है, व्हेन वी ऑस्कल्टेट द पेशेंट वी डजंट गेट द एप्रोप्रिएट साउंड, अब में साउंड सुनाई नहीं देते। इसकी रीज़न क्या है? देयर आर मल्टीपल रीजंस। एक तो पेशेंट की या तो चेस्ट इतनी ख़राब होती है कि आपको साउंड सुनाई नहीं देते, ठीक है, या तो पेशेंट ओबेस इतना होता है उससे भी आपको साउंड सुनाई नहीं देती। तीसरा ये है कि फीमेल है, फीमेल में भी ऑस्कल्टेशन में इतने क्लियर साउंड सुनाई नहीं देते। और फोर्थ वन इज देयर एनी पैथोलॉजी, प्रेजेंस ऑफ द पैथोलॉजी लाइक पेरिकार्डियल इफ्यूजन, पेरिकार्डियल टेम्पोनेट। इस कंडीशन में भी आपको जो प्रॉपर साउंड्स हैं वो सुनाई नहीं देती। अब किस तरह से ये साउंड सुनी जाए, ठीक है, इसके कुछ टेक्निक्स होती हैं। लाइक अगर आपको नॉर्मल रूम में नहीं सुनाई दे रही तो सबसे पहले कि सराउंडिंग का जो एनवायरनमेंट है वो रिड्यूस करें, पहला तो ये है, ठीक है। सराउंडिंग के, आप पंखा चल रहा है पंखा बंद करें, एसी चल रहा है एसी बंद करें, या कोई शोर है वो बिल्कुल मिनिमाइज कर दें, ठीक है। पहले ये तो ये हुआ। सेकंड नंबर पे अब भी आपको सुनाई नहीं देता तो अब आप अपनी सांस रोकें, ठीक है, अपनी सांस रोकें, उससे आपको सुनाई देगा साउंड। अब भी अगर सुनाई नहीं दे रहा तो पेशेंट को कहना है कि डीप इंस्पायर करके सांस रोके, ठीक है। पहले डीप इंस्पायरेशन में ऑस्कल्टेट करना है, देन डीप एक्सपायरेशन में ऑस्कल्टेट करना है, दोनों करना है, ठीक है। तो होपफुली इससे आपको क्लियर हो जाएगा, साउंड सुनाई देगा। अगर अब भी साउंड क्लियर नहीं दे तो कान की सफाई करवानी चाहिए, ठीक है। कान खराब है, हो सकता है।
ठीक है, तो ये 4-5 मेथड थे कि अगर आपको प्रॉपर साउंड सुनाई नहीं दे रहा तो आपने ये कुछ मैन्यूअर्स करने हैं। और कुछ ऐसी कंडीशंस भी होती हैं, डिजीज होती हैं, जिसमें हमें स्पेशली पेशेंट को कमांड देनी होती है कि आपने ये पोजीशन करनी है। लाइक जब एओर्टिक वेल्व की हम ऑस्कल्टेशन करते हैं, एओर्टिक स्टेनोसिस सस्पेक्ट करते हैं, तो पेशेंट की सिटिंग पोजीशन में हम ऑस्कल्टेशन कर रहे होते हैं। सिमिलरली हम जब एमएस सस्पेक्ट करते हैं तो पेशेंट को हम जब सीधा लेटाते हैं तो वहाँ पे हमें साउंड सुनाई नहीं दे रहा होता, तो पेशेंट को क्या करते हैं, हम लेफ्ट लेटरल पे हम पेशेंट को मूव करवाते हैं। तो लेफ्ट लेटरल पोजीशन बनाएंगे तो वहाँ पे आपको क्लियरली सुनाई देगा। ठीक है, इस तरह अगर टॉफ का बार वीएसडी का, तो उसमें हम पेशेंट की स्क्विटिंग पोजीशन बनाते हैं। ठीक है, तो डिफरेंट पोजीशंस होती हैं और कुछ मैन्यूअर्स भी होते हैं। ठीक है, लाइक हम करते हैं रीइंफोर्समेंट मैन्यूअर। ठीक है, एओर्टिक स्टेनोसिस के और हुक्म को मरमर को डिफरेंशिएट करने के लिए। ठीक है, तो रीइंफोर्समेंट ये जो हम करवाते हैं। दूसरा वालसल्वा भी कराते हैं। ठीक है, ये कुछ मैन्यूअर्स होते हैं। ये आगे की टेक्निक से मैं आप लोगों को आस्ते आस्ते समझाता जाऊंगा। नाउ कम्स टुवर्ड द S1 एंड S2। ठीक है, जिस तरह मैंने बताया कि S1 की मैक्सिमम इंटेंसिटी वैसे ही आपको जो माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड पे सुनाई देती है, तो कभी भी लाउड S1 माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड पे सुन के आपने नहीं लिखना, क्योंकि वैसे ही वहां पे लाउड है। ठीक है, तो लाउड कब बोलेंगे, जब एओर्टिक और पल्मोनरी पे इंटेंसिटी इज द लाउड अदर देन द माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वेल्व। आपको S1 की इंटेंसिटी माइट्रल ट्राइकस्पिड के अलावा पल्मोनरी एओर्टिक पे भी मिल रही है लाउड, तो इसको हम लाउड S1 बोलते हैं। मतलब जो 4 एरिया में ही मिले, 4 एरिया में लाउड मिले। सही। हाँ, सिर्फ 2 में मिला उसको लाउड नहीं बोलेंगे। ठीक है, अगर सिमिलरली 3 में मिल रही हो तब भी हम उसको लाउड लिखेंगे। लाउड लिखेंगे उसको। सही। ठीक है, अब S1 S2 को डिफरेंशिएट किस तरह करते हैं। एक तो कन्वेंशनल मेथड है कि आप पल्स पे हाथ रखें। बुक्स में ये लिखा हुआ है कि कुछ बुक्स में S1 जो है वो अर्ली सिस्टोल में आता है, S2 लेट डायस्टोल में आता है, लेट सिस्टोल में आता है। ठीक है, कुछ बुक्स में लिखा है कि S2 जो है वो आता ही डायस्टोल में, लेकिन S1 एक्चुअली अर्ली सिस्टोल फेज में आ रहा होता है। कार्डिक साइकिल में सिस्टोली फेज कितनी ड्यूरेशन का होता है पता है आप लोगों को? 0.8 सेकंड। 0.3 सिस्टोल होता है, 0.8 डायस्टोल होता है। टोटल कार्डिक साइकिल होती है 0.8 की। तो आप जब भी पेशेंट को पल्पेट करते हैं, ऑस्कल्टेशन के दौरान पे पल्पेट करना है, आर्टरी कैरोटिड पे वैसे हाथ रखना है आपने। तो जैसे ही आपको साउंड सुनाई दे रहा है और उसके साथ पल्स अप स्ट्रोक हो रही है, ठीक है, तो ये हुआ क्या, S1। ठीक है, और जैसे ही आपकी दूसरा साउंड उसके साथ ही सुनाई देता है, पल्स डाउन स्ट्रोक हुई, तो ये S2 हुआ। ठीक है, ये बोलने में इतना आसान है लेकिन सुनने में आसान नहीं है। सुनने में ये थोड़ा मुश्किल है, तो सुनने में अब इसको और कैसे आसान किया जाए। ठीक है, नंबर 1 पे प्रैक्टिस, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपको आ जाएगी। ठीक है, दूसरा एक मेथड है। मेथड ये है कि जो S1, एक बात याद रखें, टेकीकार्डिया में और मुश्किल होता है इनको अप्रिशिएट करना, लेकिन पेशेंट का रेट स्टेबल है या ब्रेडी में तो इजीली आप लोग सुन सकते हैं। अब सिस्टोली फेज 0.3 सेकंड्स का होता है। उसके बाद एक पाज आता है। जब आप लोग ऑस्कल्टेट करते हैं, एक साउंड आता है लब, उसके साथ ही आता है डब, उसके साथ आता है पास, लब डब पास। तो जो एक साउंड आ रहा है उसके साथ ही फौरन जो दूसरा आ रहा है वो है सेकंड हैंड साउंड, और पास के बाद जो साउंड आ रहा है वो है S1। आप लोग खुद पे प्रैक्टिस करना। जब आप रखेंगे तो आपको एक साउंड आएगा पास के बाद लब, डब, फिर पास, लब डब पास, लब डब पास, लब डब पास। ये इस तरह से आपको सुनाई दे रहा। खुद पे ज्यादा से ज्यादा ऑस्कल्टेट करें। जितना ज्यादा आप लोग ऑस्कल्टेट करेंगे उतना ज्यादा आपको फायदा होगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका S1 की। अगर S1 लाउड हो, सुनाई दे रहा है, तो आप लोग क्या सस्पेक्ट करेंगे, क्या हो सकता है पेशेंट को, कौन सी कंडीशन है जिसमें S1 लाउड हो जाता है? देयर आर 4 कंडीशंस इन विच S1 बिकम लाउड। नंबर 1 पे आपने कहा माइट्रल स्टेनोसिस। अनदर कोई ऐसी फिजियोलॉजिकल स्टेट है जिसमें S1 लाउड हो जाए? डिहाइड्रेशन, हाइपोथर्मिया, सिंपल टेकीकार्डिया में भी S1 लाउड हो जाता है। 4 कंडीशन है, माइट्रल स्टेनोसिस, टेकीकार्डिया, एनीमिया, प्रेगनेंसी। ये 4 ऐसी स्टेट्स हैं जिसमें S1 लाउड हो जाता है। ठीक है, तो अगर S1 लाउड सुनाई दे रहा है तो आप लोग फौरन से ये सस्पेक्ट करेंगे। ठीक है, और S1 सॉफ्ट भी होता है, लेकिन सॉफ्ट आप लोगों को बिल्कुल डिफिकल्टली ये आप लोगों को सॉफ्ट मिलता है। सॉफ्ट MR में हो जाता है, AR में ये सॉफ्ट हो जाता है। नाउ कम्स टू S2 के अब जो कंपोनेंट्स हैं, S2 A2 होगा या तो P2 होगा। ठीक है, A2 आपको कहाँ सुनाई देगा? एओर्टिक एरिया में, राइट सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे। ठीक है, वहां पे अगर इंटेंसिटी है जो S1 से ज्यादा है उसकी,
ठीक है, लब से ज्यादा ढब की इंटेंसिटी है तो इसको लाउड A2 बोलेंगे। लाउड A2 के क्या है काजिल? Loud S2 सागो एओर्टिक स्टेनोसिस थी वो। वेरी राइट, एओर्टिक स्टेनोसिस और सिस्टमिक हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन में भी A2 लाउड हो जाता है। पल्मोनरी P2 कब लाउड होता है? P2 सिमिलरली जब पल्मोनरी पे रखेंगे, या PS हो गया या पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन हो गया, इसमें आपका क्या होगा? लाउड हो जाएंगे दोनों। ठीक है, तो ये इसके काजेज हैं। अब ये तो थे दोनों फिजियोलॉजिकल साउंड S1 एंड S2, एंड व्हाट आर द अदर साउंड, एडेड साउंड? S3 S4 और कौन से साउंड्स हो सकते हैं? ये S3 S4 साउंड्स हैं, वेरी राइट। और पेरिकार्डियल पेरिकार्डियल रब इज द साउंड, एडेड साउंड। ठीक है, और पेरिकार्डियल एट्रियल प्लॉप सुना भी नहीं होगा आप लोगों को। एट्रियल प्लॉप जो है वो भी आपका साउंड होता है। ठीक है, और किक होता है, पेरिकार्डियल किक। ठीक है, ये भी आपका एडेड साउंड होता है। ठीक है, और एक और भी होता है साउंड, ओपनिंग सिनेप इज आल्सो साउंड। याद रखें S1 S2 के अलावा बाकी जो भी एडेड साउंड्स हैं, दे ऑल आर द डायस्टोलिक साउंड्स, वो सारे डायस्टोलिक फेस में आते हैं। चाहे वो पेरिकार्डियल रब हो, चाहे ओपनिंग सिनेप हो, एट्रियल प्लॉप हो, जो भी हो, ये सारे S3 ये आपके डायस्टोलिक साउंड में आते हैं। ठीक है, अब ये तो हो गए साइड साउंड्स। ठीक है, अब आ जाओ आप इस पे मरमर्स पे। ठीक है, मरमर्स जिस तरह पता होगा आप लोगों को, एक तो होते हैं सिस्टोलिक मरमर, दूसरे होते हैं डायस्टोलिक मरमर। ठीक है, अच्छा एक चीज़ मैं आप लोगों को एडिशनल बताता जाऊं कि जो S3 साउंड है ना, जब भी ये आपको आता है, ये S2 के साथ इतना मर्ज हो जाता है कि S2 आपको लाउड सुनाई देने लगता है, वो मर्ज हो जाता है बिल्कुल। S3 जो है ना, वो आपको डिफ्रेंशिएट करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए होती है, और कुछ मैन्युअल रेट कम करके भी आप लोग सुन सकते हैं। और ये याद रखें, जब ये S3 विथ टेकीकार्डिया आएगा, S1 S2 S3 विथ टेकीकार्डिया, तो इसके लिए एक टर्म यूज होता है, क्या? गेलप रिदम पढ़ा है ना, जैसे डड़प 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 डड़प, S1 S2 S3 विथ टेकीकार्डिया, इट इज नोन एज द गेलप रिदम। अगर S1 S2 S3 S4 विथ टेकीकार्डिया आ जाए तो इसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाता है समेशन गेलप। ठीक है, और ये लिखा इस तरह जाता है कि S4 पहले लिखा जाता है, क्योंकि कार्डिक साइकिल में S4 पहले आता है। S4 प्रोड्यूस क्यों होता है? S4 एट्रियल क्लिक अगेंस्ट स्टिफ वेंट्रिकल, S4 प्रोड्यूस होता है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है अगेंस्ट स्टिफ वेंट्रिकल के। S3 किस तरह होता है? रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग। सिंपल मैं आप लोगों को बता दूं कि एक गिलास आधा पानी का भरा हुआ है, उसमें दूसरा पानी डालेंगे तो ये जो साउंड प्रोड्यूस होगा, इसी तरह S3 होता है। ठीक है, तो जब रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होगा तो उसमें जो साउंड प्रोड्यूस होगा उसको हम S3 कहेंगे। S3 को कहा जाता है वेंट्रिकुलर गेलप, S4 को कहा जाता है एट्रियल गेलप। जब S1 S2 S3 साथ आएंगे टेकीकार्डिया के साथ, इसको हम कहेंगे गेलप रिदम। 4 ही आएंगे सारे साथ विद टेकीकार्डिया, चारों साउंड समेशन गेलप। तो इनको इस तरह से कैटेगराइज किया गया है। ठीक है, S3 की क्या है काजेस, किस कंडीशन में आता है S3? हार्ट फेलियर में, लेफ्ट साइड हार्ट फेलियर, और TCMP इसमें आता है। हार्ट फेलियर हो गया। अच्छा, और अच्छा वो जो MI का सर बता रहे थे, ये मुझे बताएं बच्चों में कौन सा साउंड आता है? बच्चों में फिजियोलॉजिकल S3 है साउंड, पीडियाट्रिक एज में भी आता है। ठीक है, S4 सिंपल हाइपरटेंशन, रेस्ट्रिक्टिव कार्डियोमायोपैथी, कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डिटिस, जिसमें भी LV स्टिफ होगा उसमें आ जाएगा, हुक्म में आ जाएगा। ठीक है, इसमें सारे आप लोगों का S4 साउंड आएगा। ठीक है, जहाँ पे एट्रिया फोर्सफुली क्लिक करेगा। एक और एडिशनल चीज़ मैं आप लोगों को बताता जाऊँ, जब भी पेशेंट को इरिथमियाज होंगी, ठीक है, इरिथमियाज के दौरान आप लोगों ने ये कमेंट ही नहीं करना कि दिस साउंड इज इन सिस्टोल फेस और डायस्टोलिक फेस, जैसे मैंने किया। हाँ, नहीं करना। रीजन ये ब्लेंडर है, ये एग्जाम में ये फेल करने के लिए एक ही पॉइंट मुझसे पूछ लेता ना, क्योंकि आप लोग पल्स और हार्ट सिंक्रोनाइज है ही नहीं। ठीक है, हार्ट का भी कॉन्ट्रैक्ट करेगा, पल्स का भी जनरेट होगा, ये दोनों सिंक है ही नहीं। आपको कैसे पता लगा कि ये जो है सिस्टोलिक फेस में डायस्टोलिक फेस में? ठीक है, तो उसके लिए एक टर्म यूज होता है
The heart sounds is like S1 है, S1 is the in variable volume and intensity, variable है ये, ठीक है, कोई particular उसमें नहीं है, ठीक है। अच्छा बनाना वीडियो रखना है मुझे, ठीक है। मुस्कान बेटा उधर से अब आप बनाओ तक वो वाला पॉइंट ऑफ व्यू भी आ जाए। आ रही है, रिकॉर्ड हो रहा है, ऐसे ही बस ऐसे ही पकड़े हुए हैं सारे। रिकॉर्ड हो रहा है ना, चल रहा है ना, आगे पता लगे रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। आ रहा है ना इसमें? ठीक है, बस मेरा ही आना चाहिए अब, ठीक है, उस्ताद पे ज्यादा फोकस, ठीक है। ये तो हो गए हेड साउंड्स के बारे में, अब हमने ठीक पढ़ है। लिया S1 पढ़ लिया, S2 पढ़ लिया, S3 S4, ठीक है। हमने 4 हेड साउंड्स के बारे में। S3 का पता चल गया ना अब आपको, किस में आएगा S3? इन्फेंट जो होगी हाँ। उसमें प्रेगनेंसी में लेफ्ट साइडेड हार्ट और फेलियर। और जो हमारे पास मोस्टली कॉमन पेशेंट होते हैं ये वाले। ठीक है। अब आते हैं हम मरमर पे। मरमर की डेफिनेशन क्या है? हाउ विल यू डिफाइन द मरमर? When there is the turbulence of the blood flow, there is a sound produced which is known as the murmur. जब भी टर्बुलेंस होगी, टर्बुलेंस समझ रहे हो, एक होता है लीनियर ब्लड फ्लो, एक डायरेक्शन में ब्लड स्मूथली चल रहा है, ठीक है। दूसरा होता है टर्बुलेंस, यानी कि उसमें टकराव हो रहा है, ब्लड है जो वो स्टेनोसिस है उसमें टकरा रहा है और एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो टकराने की सूरत में जो ब्लड होगा स्कैटर्ड इधर उधर हो जाएगा तो साउंड प्रोड्यूस होगा, उसको हम बोलते हैं मरमर। बट मरमर ये जब प्रीकोडियम के एरिया में प्रोड्यूस होता है साउंड तो उसको मरमर बोलते हैं, लेकिन अदर देन द प्रीकोडियम उसको हम ब्रूई टर्म यूज करते हैं, ब्रूई, ठीक है। अब मरमर एक तो होते हैं सिस्टली, दूसरे होते हैं डायस्टली, सिस्टोलिक मरमर और डायस्टोलिक मरमर। सिस्टोलिक नाम से जाहिर है कि जब सिस्टली फेस में हो, ठीक है, आपका जब हार्ट सिस्टोल कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उस दौरान जब मरमर प्रोड्यूस हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे सिस्टोलिक, और जब रिलैक्स हो रहा है उस दौरान हो रहा है तो उसको बोलेंगे डायस्टोलिक। अब सिस्टोलिक मरमर किन किन कंडीशन में आएंगे? नंबर 1 पे MR माइट्रल रिगर्जिटेशन। अब माइट्रल रिगर्जिटेशन में क्यों आ रहा है? सवाल ये है क्यों आ तो रहा है, क्यों आ रहा है, ये सवाल है। ठीक है। तो सिंपल इसकी फिजियोलॉजी है, जैसे ही हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही है हार्ट, तो आइडियली क्या होना था, ब्लड कहाँ जाना है? आगे वेंट्रिकल की तरफ, वेंट्रिकल में जाएगा, है वेंट्रिकल से वेंट्रिकल में जाएगा, आर्टरी कॉन्ट्रैक्ट कर, एलवी से जाएगा एओर्टा में, एलवी से एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो वेंट्रिकल में जाएगा ना, वेंट्रिकल में आता है। हाँ, फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो फिर एओर्टा में जाएगा। ये अब एलवी की बात करें, एलवी कॉन्ट्रैक्ट करता है, आइडियली ब्लड जाना चाहिए एओर्टा में, लेकिन अब यहाँ क्या हो रहा है कि माइट्रल रिगर्ज कर रहा है, ऊपर जा रहा है, कॉन्ट्रैक्शन के दौरान ये ब्लड एलए से भी आ रहा है, ठीक है, और ये एलवी से ऊपर, एलवी का प्रेशर इतना ज्यादा है वो पूरे एलए का प्रेशर ऊपर धकेल के एलए में पहुंचा देगा, ठीक है। तो ये जो टर्बुलेंस हो रही है तो सिस्टली में हो रही है, ठीक है, तो और ये तो इसको बोलते हैं हम इसी के थ्रू मतलब कैपिलरीज जो रैप्चर होती हैं और ब्लीडिंग होती है, हमें एलवी की प्रेशर इतना होता है, ठीक है। अब एक टर्म यूज होता है पैन सिस्टोलिक मरमर, ठीक है। सिस्टली के फेस होते हैं अर्ली सिस्टोल, मिड सिस्टोल एंड लेट सिस्टोल, ठीक है। ये इतना बोलने में इजी है लेकिन बहुत ही मुश्किल है अप्रिशिएट करना कि दिस इज अर्ली सिस्टोल, मिड सिस्टोल और लेट सिस्टोल, लेकिन पेन सिस्टोल को पिक करना बहुत ही आसान है। पेन सिस्टोल में क्या होता है कि पूरी सिस्टली फेस में आपको साउंड सुनाई दे रहा है, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, पूरा आपकी पल्स है जो आपकी ऊपर उठी है उसके दौरान पूरा आपको एक साउंड सुनाई दिया, तो साउंड सुनाई दिया, इसको हम टर्म यूज करते हैं पेन सिस्टोलिक, ठीक है। अब एक MR में ये हो गया। दूसरा आता है AS में, इंजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, इंजेक्शन को काट दो, सिस्टोलिक मरमर की बात करो, तो सिस्टोलिक AS में क्यों आ रहा है? MR का ही तो मैंने पैथोफिजियोलॉजी आप लोगों को समझा दी। अब आते हैं AS की, AS में क्यों आ रहा है? एओर्टिक वन अभी मैं बताता हूँ, ठीक है। अब AS में क्या है कि वेल्व है क्लोज, ठीक है। अब क्या होता है, वैसे सिस्टली फेस में जैसे ही हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करती है वेल्व इजीली ओपन होता है, सारा ब्लड चला जाता है, लेकिन वेल्व जो है वो क्लोज है। सिस्टोल फेस में भी हार्ट कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, सिस्टोल में क्लोज है, तो आप थोड़ी सी जगह से पानी को फोर्स से गुजारेंगे तो क्या होगा, साउंड प्रोड्यूस होगा, टर्बुलेंस होगी, ठीक है, फ्लूइड की। तो एरिया कम है, फ्लूइड फोर्सफुली आ रहा है, फोर्सफुली जब इसे सिस्टोल के दौरान फोर्सफुली जब निकल रहा है ब्लड, सारा पास आउट हो रहा है, तो वहां पे एक साउंड प्रोड्यूस होगा जिसको सिस्टोलिक साउंड कहते हैं, ठीक है। नैरो जगह से जब फोर्सफुली फ्लूइड गुजरेगा तो टर्बुलेंस होगी और उसके नतीजे में सिस्टोलिक मरमर सुनाई देगा। तो ये था AS का आपको फिजियोलॉजी।
सिमिलरली टीआर की भी है, ये पैथोफिजियोलॉजी जो मैंने बताई, और पीएस की भी है। ये सारे काजेज हैं इसके सिस्टोलिक मरमर के। क्या आपके एमआर हो गया, एएस हो गया, पीएस हो गया, टीआर हो गया। इसके अलावा भी सिस्टोलिक मरमर आता है लाइक वीएसडी, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, ओपीडी में अलग है। डॉक्टर मजदर यार सारी नीचे ईसीजी सारी नीचे ले जाते हैं। इनको डॉक्टर चलेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं वीएसडी की। वीएसडी में क्यों आ रहा है सिस्टोलिक में मरमर? वीएसडी में क्यों आ रहा है? ये बताओ। हाँ, वीएसडी में अब मैं बताता हूँ। VSD एक क्या है? और चीज याद रखें, जितना भी जो लीजन है छोटा होगा, नैरो होगा, उतना ज्यादा साउंड की इंटेंसिटी ज्यादा होती है। लाइक एमएस जितना सीवियर होगा उतना ज्यादा आपकी सिस्टोलिक मरमर सुनाई देगा। वीएसडी भी जितना छोटा होगा उतना ज्यादा मरमर सुनाई देगा, क्योंकि जितने छोटे ऐसे साउंड जितना फोर्सफुली गुजरता है तो वॉल्यूम लाउड होगा, ठीक है, साउंड लाउड होगा। तो जितना इतना बड़ा एएसडी है तो उसको तो टर्ब्यूलेंस हो ही नहीं रही, इजीली उस तरफ जा रहा है एलवी से आरवी में, तो उतना साउंड कम सुनाई देगा। ठीक है, तो सिंपल क्या है, एलवी के हैं प्रेशर आरवी से ज्यादा। एलवी का सिस्टोलिक फेस में प्रेशर कितना होता है? ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80। 120 जो होता है ये एलवी का प्रेशर होता है सिस्टोल में। तो एलवी जो 120 का प्रेशर दे रही है इतना फोर्सफुली आरवी की तरफ, ठीक है। आरवी में प्रेशर कितना है? 25 है मैक्सिमम सिस्टोलिक, ठीक है। तो आरवी का प्रेशर ज्यादा है, तो वही बात हुई, छोटे से सुराख में फोर्सफुली ब्लड क्रॉस करेगा तो साउंड प्रोड्यूस होगा, सिस्टोलिक हार्ट साउंड, ठीक है। तो इस तरह से ये होता है। और इसके अलावा कौन से सिस्टोलिक साउंड और किस कंडीशन में आ सकते हैं? पल्मोनरी स्टेनोसिस में भी होता है, एमआर, टीआर, वीएसटी, एओर्टिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी सब बता दीजिए। ये तो हो गया। ग्राउंड स्टिल मरमर सुना है? किस में आता है? पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन, पल्मोनरी आर्टरी हाइपरटेंशन में भी सिस्टोलिक मरमर होता है, ठीक है। पल्मोनरी रिगर्जिटेशन में डायस्टोल होता है, लेकिन हाइपरटेंशन में सिस्टोलिक मरमर होता है, ठीक है। अब आते हैं डायस्टोलिक मरमर की तरफ, ठीक है। अब सिस्टोलिक मरमर इजी होते हैं एज कंपैरेटिव टू डायस्टोलिक मरमर। डायस्टोलिक मरमर इज क्वाइट डिफिकल्ट टू हियर, ठीक है, क्योंकि डायस्टोलिक मरमर जो है वो एक तो मतलब थोड़े टाइम के लिए आते हैं और बिल्कुल आपको एक हल्का साउंड सुनाई देता है, इतना ज्यादा जिस तरह वो रश हो रहा था ब्लड का उस तरह से नहीं सुनाई देते, हल्का सा एक क्लिक सुनाई देता है। तो डायस्टोलिक जो है एक तो साउंड्स मैंने आप लोगों को बता दी। अब बात करते हैं मरमर की। डायस्टोलिक मरमर सबसे ज्यादा मोस्ट कॉमनली हमारे पास आते हैं पेशेंट माइट्रल स्टेनोसिस के, ठीक है। माइट्रल स्टेनोसिस में साउंड आता है मिड डायस्टोलिक मरमर। मिड क्यों कहते हैं? अभी सर ने सवाल भी पूछा था ये, मिड क्यों कहते हैं इसको डायस्टोलिक मरमर के? क्योंकि वो मिड में प्रोड्यूस होता है, जब सिस्टोली के डायस्टोली के मिड में। ये तो सबको पता है। ये इसलिए होता है मिड में, लगे तो डॉक्टर थकी गया ना थका। ये इसलिए होता है क्योंकि एलए है जो पहले एलए की पैसिव फीलिंग होती है, जैसे मतलब एलवी रिलैक्स होती है ना, डायस्टोल फेस में माइट्रल खुलता है ना, तो एलवी जैसे ही खुलती है तो एलए की क्या होती है, पैसिव फीलिंग होने शुरू होती है, फिर करता है एट्रिया क्लिक। तो जब एट्रिया किक करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो फोर्सफुली ब्लड नीचे एक तरफ आएगा। स्टेनोटिक वेव फोर्सफुली उसने कॉन्ट्रैक्ट किया, पहले फोर्सफुली नहीं किया था, एलवी रिलैक्स हो रही थी, ब्लड आस्ते आस्ते आ रहा था। फिर एट्रिया जैसे ही माइट्रल वेल खुल जाएगा तो एट्रिया किक करेगा, तब ब्लड जो भी एलए में एलवी में आ जाएगा। लेकिन वो है वेल नैरो, तो कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो यहाँ पे टर्बुलेंस पैदा होगी, टर्बुलेंस पैदा होगी तो क्या होगा? मिड डायस्टोलिक मरमर, ठीक है। डायस्टोल तो समझ आ रहा है कि एलवी रिलैक्स हो रही है तब साउंड आ रहा है। एक और चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि जब वेंट्रिकल्स का सिस्टोल होता है तो एट्रिया का डायस्टोल होता है, जब एट्रिया का डायस्टोल होता है तो वेंट्रिकल का सिस्टोल होता है, ये याद रखें, ठीक है। एक तो हो गया एमएस में, दूसरा किस में आएगा? डायस्टोल आएगा टीएस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। दूसरा एआर, एआर में क्यों आ रहा है डायस्टोलिक? सिंपल इसका मैं बता देता हूं। जब एलवी ने कॉन्ट्रैक्ट किया, सारा का सारा ब्लड एओर्टा में चला गया। जब एलवी रिलैक्स होगी, एओर्टा तो बंद ही नहीं हो रहा, ठीक है, ब्लड वापस नीचे गिरेगा, नीचे गिरेगा तो ब्लड क्या होगा? साउंड प्रोड्यूस होगा, डायस्टोलिक मरमर। दूसरा पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, सिमिलर मैकेनिज्म है ये, ठीक है। तो इसमें आता है, ये सारे डायस्टोलिक साउंड्स थे।
अब एक और साउंड्स होते हैं हेड साउंड कुछ, जिसको कहा जाता है कंटिन्यूअस मरमर। कंटिन्यूअस क्या होता है? मशीनरी मरमर। मशीनरी मरमर बोलते हैं, जो सिस्टली और डायस्टली में आता है। कौन सी कंडीशन है? पीडीए। 3 कंडीशन है। एक तो पीडीए जो सबको याद है, Very good. दूसरा 2 कंडीशन और बता दो। वेरी गुड तो अपना बताना। एक पीडीए, पीडीए। दूसरा बता। दूसरे बताओ। दूसरे रप्चर ऑफ साइनस वाल्सल्वा। रप्चर ऑफ साइनस वाल्सल्वा में भी कंटिन्यूअस मरमर आएगा। तीसरा एवी फिस्टुला, एट्रियोवेनस वेंट्रिकुलर फिस्टुला हो जाए तो उसमें भी आएगा। अब ये तो हर किसी को पता है कि पीडीए में कंटिन्यूअस आएगा, फाइनल ईयर से पूछोगे भी आएगा। सवाल ये है कि आता क्यों है, क्यों प्रोड्यूस होता है कंटिन्यूअस? सवाल ये है, सवाल ये नहीं है कि कंटिन्यूअस इसमें, सवाल ये है कि क्यों आता क्यों है, ये सवाल। तो बताओ। सवाल अब ये इस तरह आता है क्योंकि आपके एओर्टा में प्रेशर कितना होता है एओर्टा का? इतना एलवी में होगा। हाँ जाहिर सी बात है, 120 सिस्टोल एंड डायस्टोल 80। जो ब्लड प्रेशर है वो एओर्टा का प्रेशर है। तो एओर्टा का मिनिमम जो प्रेशर है 80 से कम एओर्टा का प्रेशर होता ही नहीं। कंटिन्यूअस एओर्टा का प्रेशर 80 होता है। और पल्मोनरी आर्टरी का प्रेशर कितना होता है? सिस्टोल में होता है 25, डायस्टोल में वो 8 तक चला जाता है, 12 तक चला जाता है। तो अब उसमें प्रेशर कम है, फिर चाहे वो सिस्टोल में हो चाहे वो डायस्टोल में हो। एलए का क्या है, ज्यादा है। पीडीए में होता क्या है, एब्नॉर्मल कम्युनिकेशन बिटवीन द एओर्टा एंड पल्मोनरी आर्टरी, इन दोनों में। तो प्रेशर मुसलसल एओर्टा का इतना है कि वो चाहे हार्ट सिस्टोल में हो डायस्टोल में, वो जो ब्लड है वो मुसलसल आपका पल्मोनरी आर्टरी में आ रहा है, सिस्टोली फेस में भी डायस्टोली में भी। फिर इसलिए ये मशीनरी मरमर, मतलब यानी कि सिस्टोल में भी आ रहा है, डायस्टोल में भी आ रहा है। एओर्टा से मुसलसल ब्लड किस में आ रहा है? पल्मोनरी आर्टरी में। सिस्टोली फेस में भी, डायस्टोली फेस में भी, दोनों में आ रहा है। तो इसलिए साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, जिसको कहा जाता है मशीनरी। मशीनरी मरमर। मशीनरी मरमर। मशीनरी मरमर, ठीक है। ठीक है, दूसरे मैंने 2 कौन से काजल बताए? एवी फिस्टुला बताया और रप्चर ऑफ साइनस साइनस रप्चर ऑफ साइनस वाल्सल्वा। ठीक है, इसके अलावा भी मशीनरी मरमर किस में हो सकते हैं, किसी और में? इसके अलावा बच्चों में हो सकते हैं। इसके अलावा सोचे, नीचे जाए, अब प्रीकोडियम से निकल के आए। आगे नीचे हाँ नीचे जाए, अब आए रीनल आर्टरीज में। स्टीनोसिस रीनल होता है कहीं आर्टरी पे। स्टीनोसिस हो जाए, हाँ ठीक है, तो उसमें भी कौन सा आएगा? मशीनरी ठीक है, कंटिन्यूअस मरमर। दूसरा, अगर कोएक्टेशन हो जाए तो कौन सा मरमर आएगा? कोटेशन ऑफ एओर्टा। मे भी यही आएगा, कॉन्टिन्यूअस मरमर आएगा। उसमें भी कंटिन्यूअस ही आएगा, कोएक्टेशन में भी। ठीक है, क्योंकि ब्लड मुसलसल जा रहा है नीचे, कोएक्टेशन है उससे मुसलसल ब्लड नीचे आ रहा है। ठीक है, तो उसमें भी कंटिन्यूअस मरमर आएगा। ठीक है, लगता है आज के लिए ये बहुत हो गया। वेरी गुड लेक्चर। थैंक यू।